हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू द चैनल मिस्टर अननोन। और ये है मेरा पहला वीडियो। और आज मैं अपने पहले वीडियो में आप सभी के लिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ गेमर्स के लिए। तो मेरा जो टॉपिक है वो है 35,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल्ड, जो कि हर गेमर चाहता है उसके पास एक गेमिंग पीसी हो, वो गेम्स खेले। तो शुरुआत करते हैं हमारे CPU से, जो कि मेन कंपोनेंट है। तो CPU में मैं AMD की तरफ गया और Ryzen 3 1300X मैंने चूज़ किया है। ये अप्रॉक्स 8,000 रुपीज़ में आ जाता है। इसकी बेस क्लॉक है 3.5 GHz, 3.7 बूस्ट है, 4 कोर्स 4 थ्रेड्स है, 8 MB की कैश है, अच्छा प्रोसेसर है, बहुत सस्ते रेट पे। नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा है मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड AM4 सॉकेट वाले लिए है, क्योंकि CPU AM4 सॉकेट ही है। तो ये अप्रॉक्स 4000 मिल जाता है। रैम 2400 मेगाहर्ट्ज़ तक सपोर्ट करता है। एक मीडियम लेवल का मदरबोर्ड है, बहुत हाई फाई नहीं है। 2 रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं। नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट है रैम। तो अगर मदरबोर्ड हमारा 2400 मेगाहर्ट्ज़ तक सपोर्ट करता है तो ऑब्वियसली हम रैम भी 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाली लेंगे, DDR4। ये अप्रॉक्स 4000 रुपये में आ जाती है इन द मार्केट। इसकी मेमोरी टाइप है DDR4, चलती है 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे। और नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट है हार्ड डिस्क, यानी हमारी स्टोरेज। तो हार्ड डिस्क में मैं आप सभी के लिए चूज़ की है बेस्ट इन द मार्केट WD की 1 TB, अप्रॉक्स 3200 में मिल जाती है। 7200 RPM पे चलती है, 1 TB की स्टोरेज है। काफ़ी अच्छी हार्ड डिस्क है, ज़्यादातर चैनल्स इसी को रेकमेंड करते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा पावर सप्लाई, जो कि पावर पहुँचाएगा हमारे सिस्टम को। इसमें मैं गया कॉर्सेर VS450 की तरफ। और जैसे कि नाम से पता चलता है, ये 450 वाट की पावर सप्लाई है, काफ़ी अच्छी है। सिंगल 12 वोल्ट रेल है, 85% प्लस एफिशिएंट है। लेकिन 85 सिल्वर, ब्रॉन्ज या गोल्ड नहीं है, सर्टिफिकेशन सिर्फ 85 प्लस है। और नेक्स्ट हमारा मेन गेमिंग कंपोनेंट जो है वो है ग्राफिक्स कार्ड। और ग्राफिक्स कार्ड में मैं NVIDIA की तरफ गया और Ino 3D की तरफ से GTX 1050 Ti मैंने चूज़ किया है, जो कि बेहतरीन ग्राफिक्स कार्ड है, बजट ग्राफिक्स कार्ड। इसकी बेस क्लॉक है 1290 मेगाहर्ट्ज़, बूस्ट क्लॉक 1392 मेगाहर्ट्ज़, कूडा कोर 768 एंड ऑफ कोर्स मेमोरी इज़ GDDR5 और 4 GB की है। और लास्ट कंपोनेंट जो हमारा रहेगा वो है कैबिनेट। तो मैं कैबिनेट कभी सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि वो आपके ऊपर है, वो अपना डिज़ाइन से आप खुद चुनें और जो भी बजट में फिट आ रहा हो वो ले लीजिए। और कुछ सजेशंस है जो इस बजट में फिट होंगे, जैसे कि चिपट्रॉनिक्स X310B मिड टावर गेमिंग कैबिनेट, अप्रॉक्स 2000 का आता है। इसकी बजाय आप एक और ले सकते हैं जिसका नाम है आईबॉल स्टेला, जो कि 2100 रुपीज़ के आसपास में मिल जाता है। इन दोनों में SMPS भी है। ये जो सिस्टम मैंने आज आपको सजेस्ट किया है वो हाई टू मीडियम सेटिंग्स पे ज़्यादातर गेम्स को चला देगा, 1080p या फिर 900p पे। सो दोस्तों, ये था मेरा पहला वीडियो। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड स्मैश दैट लाइक बटन।